नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल गुरु चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ये एक्चुअल में प्रिंटर नहीं है, ये एक पोर्टेबल टाइपराइटर है, पर्सनल पोर्टेबल टाइपराइटर, और ये है गोदरेज का प्रो D500। ठीक है दोस्तों, ये देखिए, ये पूरा जो है टाइपराइटर है, इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर। ये आप देख रहे हैं, जैसे आप जो भी पेपर्स डालेंगे तो यहाँ से आप जो है इसमें स्क्रॉल करके पेपर लगा सकते हैं। यहाँ से आप लगाएंगे, देखिए इस तरह से ये पेपर आपका लग जाता है। और आप जो भी इस पर टाइप करेंगे, जो आपका टाइपराइटर सादा वाला आते हैं, ये इलेक्ट्रॉनिक है, आप ये एंटर करते जाएंगे और ये टाइप करता जाएगा। दोस्तों, आज मैं आपको इसको कैसे इसकी सर्विसिंग करनी है और मैं इसको आपको पूरा खोल के दिखाऊंगा कि इसमें कैसे आप सर्विसिंग कर सकते हैं पार्ट्स की। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपन इसको फ्री कर लेते हैं और फ्री करने के बाद इसके कवर को आप बंद कर दीजिए और इसमें पीछे जो नट लगे होते हैं पीछे बॉडी पर, उनको निकाल लीजिए। ध्यान देख रहे हैं, दोनों नटों को अपन निकाल ले रहे हैं। नट निकालने के बाद आपको इसके कवर को ओपन कर लेना है। पहले आप इसके यहाँ से हटाएंगे, हटाने के बाद इसको आप ओपन कर लीजिए, है ना। इसमें प्लास्टिक के लॉक्स हैं, 2 बट पेच हटाने के बाद ये निकालने के बाद ये आपका जो है कीबोर्ड का सेक्शन है, इसको अपन को निकालना है। इसको आप जब ऐसे उठाएंगे आराम से, तो आपको यहाँ से इसकी जो कनेक्टर्स हैं उसको यहाँ से फ्री कर देना है केबल से। ये फ्री करने के बाद ये आप देख रहे हैं, ये इसका लॉजिक कार्ड सर्किट है ना। तो ये आपका पावर सप्लाई के लिए, यहाँ से आप इसकी कार्टेज को निकाल लेंगे, है ना। कार्टेज निकालने के बाद आप ये देख रहे हैं कि थोड़ा सा ये जाम है, इनको फंस रहा है तो इसके लिए आप ये देख रहे हैं सिलिकॉइन ऑयल आता है और इसको आप इससे इसकी सर्विसिंग करेंगे। थोड़ा थोड़ा रोड पे लगा दीजिए, ठीक है, 1-2 बूंद करके, और इसको चला दीजिए। इस तरह से आराम आराम से चलाइए, इससे आपकी रोड क्लीन हो जाए, जो इस पर डस्ट है वो इस पर क्लीन हो जाए, है ना। ये देखिए, ये सब होने के बाद इसको आप इसकी सर्विसिंग कर दीजिए, रोलर को साफ कर दीजिए, है ना। तो घुमा के सारे को सर्विसिंग कर दीजिए आप। इसमें वैसे कुछ ज़्यादा है नहीं, है ना। पूरा इलेक्ट्रॉनिक्स है, सर्किट लगा हुआ है आपका, ये आपकी पावर सप्लाई का सिस्टम है, ठीक है। और मेन जो है इसकी रोड को आप क्लीन कर दीजिए। और यहाँ इसका हेड होता है, ये मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ उसको। ये देखिए दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, जूम करने के बाद मैं आपको इसका हेड निकाल के दिखाता हूँ। ये 2 प्रेशर लगे हुए हैं, इनको दबाना है अंदर की तरफ। तो इस तरह से इसके जो हेड है, ये देखिए आप, इतना सुंदर तरीके से बनाया हुआ हेड है। और इस पर जो है आपके लेटर्स छपे हुए हैं, है ना। और यहाँ से जो आप देख रहे हैं, ये टच करता है इसको, लेटर्स को, है ना, पीछे से। और ये प्रिंटिंग आपकी इससे होती है। इस तरह देख रहे हैं, ये डैमेज हो चुका है, ये कई इसकी पिन्स जो हैं आप देख रहे होंगे, ये टूटी हुई है ना। तो ये हेड है इसका पूरा, आप देख रहे हैं। ये इसको आप यहीं लगा दीजिए। जब नया है तो आप इसको यहाँ पर रिप्लेस कर सकते हैं, कोई इसमें बटन नहीं है, सिर्फ आपको अंदर ले जाके इसको प्रॉपर जो छेद है इसके अंदर और उसमें पॉइंट में बिठाना है। ये देखिए, आप देख रहे हैं, इस तरह से ये लगा दिया गया है ना। पीछे पुश करेंगे और निकाल सकते हैं। और ऐसे ही आप इधर देख रहे हैं, ये एक छोटी सी मोटर लगी हुई है, जो कि आपके इस जो आपकी कार्टेज है, कार्टेज की जो पुली है, इसको घुमाने के लिए लगी हुई है, देख रहे हैं आप। और ये जो मोटर आपकी लगी हुई है,
ये वाली जो मोटर लगी हुई है ये पूरे हेड सर्किट को चलाती है, ठीक है सर। और एक मोटर आप देखेंगे पीछे यहाँ लगी हुई है, इस पीछे के पूरे मूवमेंट को, रोलर को, ये जो है इसको मूव कराने के लिए है ये, है ना। इस तरह से इसमें ज़्यादा नहीं है कुछ ऐसा। और ये आपका पूरा कैरेज ब्लॉक है ना। और जैसा आप देख रहे हैं, तो आपको इसको रॉड साफ़ करना है, स्टील वाली रोड है ये आपकी, इस पर डस्ट ना हो, रोलर साफ़ कर लीजिए। ये आपका पेपर को सिंगल और उसको दबाने के लिए लीवर है आपका, ये लीवर का काम करता है। और एक मोटर आपकी यहाँ लगी हुई है जो कि इसको, इस रोल को घुमाती है। एक मोटर आप यहाँ देख रहे हैं ये लगी हुई है। तो इस तरह से इसमें ज़्यादा आप देखें तो मतलब, अब दोस्तों इसको अपन जो है क्लीन करने के बाद, इसमें इतनी ही सर्विसिंग है, कोई ज़्यादा नहीं है। अगर आपका कार्ड ख़राब रहता है तो आप कार्ड रिप्लेस कर सकते हैं, या आपकी पावर सप्लाई का कार्ड ख़राब है तो इसको रिप्लेस करते हैं। ये आपका ऑन ऑफ का बटन है, ठीक है। और ये सारा आप देख रहे होंगे केबल के माध्यम से यहाँ पर आया है। 1 2 3 3 मोटर्स इधर है और एक इधर, 4 मोटर टोटल है इसमें। और ये गियर का सर्किट है इधर रोल को चलाने का, और पूरा इलेक्ट्रॉनिक्स है। आप जैसे जैसे टाइप करेंगे तो आपका प्रिंट आउट अलग अलग फॉन्ट में आप इसमें डिज़ाइन कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इसको अपन बंद करते हैं। जैसे इसकी सर्विसिंग हो गई है प्रॉपर, फिर इसको ये देखिए थोड़ा मूवमेंट स्मूथली हो गया है इसका। तो ये आपने देखा, ये जो आपका मॉडल है गोदरेज का है, ये पोर्टेबल टाइपराइटर है ना। चलिए इसको अपन पैक कर देते हैं। सबसे पहले अपन को ये कीबोर्ड इसमें बिठाएंगे, और इसकी जो केबल्स हैं इसमें आप प्रॉपर तरीके से इनको बिठा दीजिए बड़े आराम से, क्योंकि कहीं ये जो है इसमें आपने देखा होगा ग्रिप्स होती हैं ये, और इसमें स्टील की ये नॉक्स हैं ये टूटे ना, है ना। इसमें बिठाने के बाद आप अपने कीबोर्ड को इस पर प्रॉपर सेट कर दीजिए। लॉक बने हुए हैं उसमें आप प्रॉपर बिठा देंगे तो ये बड़े आराम से इसमें बैठ जाएगा, ठीक है। तो बैठने के बाद इसको आप कवर्ड कर दीजिए। ये देखिए पीछे भी इसमें लॉक्स हैं, उसमें आप प्रॉपर बिठा देंगे, और ये ऐसे ये बैठ गया है। तो इसको आपको प्रॉपर पैक कर देना है और इसको स्क्रू लगा देना है दोस्तों। इधर आपको देख रहे हैं आप, ये पूरा बैठ गया है। इसके बाद इसकी आप कार्टेज लगा देंगे। ये देखिए इसमें ये लॉक होता है, यहाँ पर ही फंसेगा। इसको आप बड़े आराम से लगा के थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए हल्का सा, तो इस तरह से ही पूरा आपका बैठ जाएगा। तो दोस्तों आपने देखा कि ये मॉडल नंबर है LG का, सॉरी गोदरेज का प्रोडिजी 500, द पर्सनल पोर्टेबल टाइपराइटर है ये, और ये जर्मन मेड है, ये आप देख रहे हैं, है ना। अच्छा टाइपराइटर है, इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर है आपका। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद।